पक्षियों की होली। जंगल में होली का त्योहार आने वाला था और सभी पक्षी अपने घरों की सजावट कर रहे थे। सभी पक्षी देखने में बहुत खुश दिखाई दे रहे थे। टूनी चिड़िया भी अपने घर की सजावट बहुत अच्छी तरह से की हुई थी। फिर टूनी चिड़िया अपनी सहेली रूपा से कहती है, रूपा मैं तो अपने घर की सजावट बहुत अच्छे से की हूँ, अब मुझे रंग और गुलाल लाना है, क्या तुम मेरे साथ चलोगी? हाँ टूनी, मैं भी तुम्हारे साथ पिचकारी और गुलाल लेने के लिए चलूंगी। अगर हम लोग पूरी तैयारी आज ही से कर लेंगे तो कल सुबह सुबह बस हम लोगों को होली खेलने के लिए रहेगा, जिससे हम लोगों को बहुत मजा आएगा। हाँ रूपा, तुम सही कहती हो, हम लोग बाजार से रंग पिचकारी और गुलाल ला देंगे तो हम लोग जंगल के सभी पक्षियों को बांट देंगे, जिससे हम लोग कल मजे से होली खेलेंगे। फिर वो दोनों बाजार में रंग अबीर और पिचकारी खरीदने के लिए चल देती हैं। उसी जंगल में एक रंगीला कौवा अपनी पत्नी रंगीली कौवे के साथ रहता था। वो दोनों रंग रूप में तो बिल्कुल काले थे, लेकिन अपने आप को किसी हीरो से कम नहीं समझते थे। देखो रंगीला, मैं तुमसे पहले ही बता रही हूँ, मैं इन दुष्ट पक्षियों के साथ होली खेलने के लिए नहीं जाऊंगी। इनके साथ कौन जाएगा होली खेलने? हाँ हाँ रंगीली, तुम सही बोलती हो, मैं भी इन दुष्ट पक्षियों के साथ होली नहीं खेलूंगा। फिर सुबह हो जाती है और होली का दिन आ जाता है। रूपा टूनी के पास आकर कहती है, टूनी उठो टूनी, सुबह हो गई है, चलो हम लोग होली खेलने के लिए चलते हैं। रूपा तुम आ गई, आज तो मुझे होली की खुशी में पूरी रात नींद नहीं आई है। सच बताओ टूनी, तो आज मुझे भी अच्छे से नींद नहीं आई है। अच्छा चलो हम लोग चलते हैं, सभी पक्षी बहुत होली खेल रहे हैं। ऐसा बोलकर दोनों सहेली होली खेलने के लिए चल देती हैं। सभी पक्षी एक दूसरे के ऊपर रंग फेंक रहे थे, कोई पिचकारी से फेंक रहा था तो कोई सूखे रंग फेंक रहा था। सभी पक्षी बहुत मस्ती में एक दूसरे के ऊपर रंग फेंक रहे थे। वही रंगीला कौवा और रंगीली कौवी कहते हैं, हे भगवान, इन नालायक पक्षियों का शोर यहाँ तक सुनाई दे रहा है। अरे ये कितना अच्छा गाना बज रहा है, ये तो मेरा फेवरेट गाना है। रंगीला तुम्हें सुनाई दे रहा है? मेरा भी नाचने का मन कर रहा है। रंगीला क्या तुम मेरे साथ होली खेलने के लिए चलोगे? मेरा भी बहुत मन कर रहा है होली खेलने के लिए। हाँ रंगीली, इतना अच्छा गाना सुनने के बाद मेरा भी मन नहीं मान रहा है, चलो हम लोग भी होली खेलने के लिए चलते हैं। ऐसा बोलकर रंगीला कौवा और रंगीली कौवी होली खेलने के लिए चल देते हैं। रंगीली दीदी, तुम भी होली खेलने के लिए आ गई, हम लोग तुम्हारा बहुत इंतजार कर रहे थे। हाँ सोना, इतना अच्छा गाना सुनकर भला कौन नहीं आएगा, मेरा भी होली खेलने का बहुत मन कर रहा था। रंगीली चिड़िया भी सभी पक्षियों के साथ होली खेलने लगती है। होली है भाई, होली है, बुरा न मानो, होली है। सभी पक्षी नाचते गाते हुए होली खेलने लगते हैं। इस तरह जंगल के सभी पक्षी एक साथ मिलजुल कर हंसी खुशी होली का त्योहार मनाते हैं। प्यारी दोस्तों, अगर आपको ये कहानी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करें।